एवरीवन, फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं पलानी वाटरफॉल, जो कि पतरातू डैम के नियर में है। अप्रॉक्सीमेटली 3-4 किलोमीटर होगा और आपको डायरेक्शन मिल जाएगा वहां से आगे, आप किसी से भी पूछना। और यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से पार्क बनाया गया है, भी लगा हुआ है, छोटा सा पार्क बना हुआ है। यहाँ का व्यू पत्थर को काट के बनाया गया। ये पत्थर के पहाड़ को देखिएगा, इतना बड़ा पत्थर का पहाड़ था जिसको काट दिया गया है। झारखंड का छोटा कश्मीर, झारखंड का छोटा कश्मीर बोलते हैं। चलिए यहाँ का दिखाते हैं आप लोगों को व्यू। ये जंगल के बीचों बीच में है एकदम। किसी ने वहाँ मोर का पंख बनाया है, कितना सुंदर लग रहा है वो। हाँ, आइए दिखाते हैं आप लोगों को क्या है। मस्त आएगा एकदम, एकदम बहुत सही आ रहा है। यहाँ का देखो, यहाँ पे छोटा छोटा पेंटिंग्स बना हुआ है, बैठने के लिए चेयर्स बने हुए हैं, एकदम सही है, एकदम खाली, एकदम छोटा छोटा पेंटिंग देखे यहाँ के लोकल लोगों के द्वारा बनाया गया है ये सब। और वाटरफॉल आगे है, दिखाते हैं वो कैसा है अभी अभी उसकी स्थिति क्या है। ये यहाँ का जंगल जहाँ जिसके बीचों बीच ये वाटरफॉल है। ये यहाँ यार मिस्टेक हो गया यार, ये चलते चलते गिर गया। यही अगर अपने बॉडी में कंट्रोल नहीं रहता है तो ऐसे ही गिरते रहिएगा आप लोग भी। और यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस है। वैसे तो हर जगह ऐसा ही होना चाहिए कि आप अगर अपना कूड़ा कुछ भी लाते हैं, पॉलीथीन वगैरह जो भी है, अगर उसको फेंकना है तो कूड़ेदान में ही डालें। यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे भी लिखा हुआ है और बहुत सारे इंस्ट्रक्शन यहाँ पे कूड़ेदान बने हुए हैं। यहाँ पे मत डालें। जैसे कि ये सब देखिए, यहाँ पे लोगों ने बियर वगैरह पी के यहाँ पे फेंक दिया, जो कि बाजू में ही कूड़ेदान है। बस झारखंड के लोगों से यही अपील है कि आप लोग कूड़ेदान का यूज़ करें। ये इतना अच्छा जो सुंदर वाला जो प्लेस है उसे तो उसे ये यूं ही मतलब अपनी गंदगी फैला के इसे ख़राब ना करें, वो ज़्यादा अच्छा है। क्योंकि ये अगर सुंदर रहेगा तो आपको भी दोबारा आने में अच्छा लगेगा, और ऐसे ही गंदगी फैलाते रहिएगा तो ना आपको अच्छा लगेगा ना ही किसी और को। तो इसे जैसा ये सुंदर है वैसे ही सुंदर ही रहने दें, थोड़ा सुंदर बनाने का कोशिश करें, इसे ख़राब ना करें। तो यहाँ पे सरकार या फिर जो भी है यहाँ पे सारा फैसिलिटी देते हैं, बट यहाँ के लोग पता नहीं क्यों यूज़ नहीं करते हैं। कि डस्टबिन रहता है लेकिन उसके बाजू में ही फेंकना रहता है। आखिरकार फाइनली हम लोग पलानी पहुँचे हैं। अगर बताओ 70-80 किलोमीटर हमने ट्रैवल किया है और हम आ गए हैं पलानी वाटरफॉल में। ये जन्नत है बॉस, यहाँ पे आओ ना तो अपना सारा टेंशन भूल जाओगे। यहाँ से जाने क्या हाँ, क्या शहर के शोर में कुछ नहीं रखा है। क्या यहाँ का व्यू है यार। अभी तो यहाँ पे ये देख रही है छोटा छोटा मतलब ये पेड़ मतलब पौधा लगाया गया है जो पेड़ बनेगा, तो फ्यूचर में सोचो कैसा रहेगा यहाँ का व्यू। एकदम मौसम क्या यहाँ का व्यू बहुत औसम रहता है बॉस। रात को भी लाइटिंग आने के बाद मस्त रहेगा। मुझे मैं पर्सनली बताऊँ तो मुझे बिल्कुल नहीं पता था इस प्लेस के बारे में, एंड हम तो पहली बार आए हैं। तो जिसे पता है कि ये पलानी कहाँ पे सिचुएटेड था या फिर सिचुएटेड है, वो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि हम गए हैं तो कैसा लगा है आप लोगों को यहाँ का नज़ारा।
हमें शेयर कीजिएगा। और अभी तो ये शायद न्यू फॉर्मेशन हुआ है इसका, तो आप बताइएगा जब आप आए थे तो ये बना हुआ था पार्क वगैरह या फिर नहीं? ये बहुत बहुत आउटस्टैंडिंग बना हुआ है ये, मतलब बहुत अच्छा बना हुआ है। पूरा सुकून मिलता है। इमेजिन भी नहीं किया था मैंने कि इतना अच्छा होगा, बट है ये सारी चीज़ें। एंड जो लोग झारखंड से नहीं है उनको पता होगा कि हमारे यहाँ पे जो एक फ्लावर है जिसको हम लोग फुटूस का फ्लावर बोलते हैं, फुटूस का फूल, वो आपको हमारे झारखंड में हर जगह पे मिलने वाला है। ये है फुटूस का फूल। इसका जो फल होता है ना, उससे हम लोग लोगों को मारने के लिए भी यूज़ करते हैं। ये मस्त लिखा हुआ है, प्लीज फॉलो यू। ये राम ने लिखा, अंग्रेजों ने लिखा था। यहाँ पे तो भी तो बहुत सारा फैसिलिटी दे गया है, लाइटिंग वाइटिंग, बारिश तो है ही कुछ लम्बा। यहाँ का व्यू है, जब लास्ट टाइम यहाँ पे आए थे ना तो ये सब जो बना हुआ है ना, ये रास्ता नहीं बना हुआ था, डायरेक्ट कच्चा था ये। यहाँ पे सीढ़ी भी हाँ सीढ़ियाँ बना, ये सब नहीं बना हुआ था, पता है? हाँ मतलब ये 2021 में हम आए थे, तो 2021 में ये सब नहीं बना हुआ था। देख कितना डीप आया हुआ अभी ये। इधर से मस्त आएगा, ये पत्थर हाँ काट के बनाया सब है। पत्थर ही काट के बना। तुम जो उतर रही है तुम चढ़ पाएगी ना? वो ऐसे, हाँ इतना चढ़ नहीं है। हाँ फाइनली पहुंच गए हैं। ठंडा बन के हाँ। हेलमेट भी लगा लो, मस्त दिखेगा। अरे यहाँ का ना अभी शायद बारिश नहीं होने की वजह से यहाँ पे पानी नहीं गिर रहा है झरने से। लास्ट टाइम तो अच्छा वाला एकदम था। इधर हम लोग तो नहा के गए थे। हाँ एडवेंचर में आए हैं, इन पहाड़ों को देख के। साइड में इतना बड़ा बड़ा चट्टान है भाई, एक गिर जाएगा मेरा मुंह ही फट जाएगा देख। तो ये अभी तो रैंडमली जो होता है यहाँ पे, ये जो दिख रहा है कितना अच्छा ये तो नजारा है, डर लगता है थोड़ा देखने में। पत्थर काट के बनाया गया है अभी। यहाँ से ये वाला जो व्यू है ना, पीने के लिए पानी शायद यहीं से जाती है। पानी तो है ही नहीं। पानी नहीं, शायद बारिश नहीं जो हो रहा है ना, इसकी वजह से यहाँ आपका यहाँ ये झरना भी बंद है थोड़ा आवाज भी गूंज रहा है लोगों का। हाँ सराउंडिंग में। डबल आवाज आ रही है। ट्रिपल ये यहाँ से पानी गिरता है, यहाँ पे हम लोग लास्ट ईयर नहाए थे। और जगह भी साफ बनाने के लिए यहीं पे नहाए थे। अरे बहुत मस्त है एकदम। पाइप लगाया यहाँ से ऊपर लगता है, मेरे ख्याल से कुछ पानी वानी का है क्या? हाँ होगा ना, होएगा मेरे ख्याल से, नदी वदी कुछ होएगा जरूर। ये यहाँ का है व्यू, आप लोगों को दिखाता हूँ अभी। सिर्फ पत्थर ही पत्थर है यहाँ पे, एकदम बड़ा बड़ा सा पत्थर है। इस बार शायद बारिश कम हुआ है, इस वजह से यहाँ पे ये डैम, ये जो वाटरफॉल है इसमें पानी नहीं आ रहा है। बट यहाँ का जो नज़ारा है वो देखने लायक है। ये देखिए कितना गहरा है अभी यहाँ से। तो ये जब बारिश होता है तब तो यहाँ पे देखो, ये बारिश की वजह से देखिए यहाँ पे कितना गड्ढा हो गया, ये बाप रे। अभी थोड़ा थोड़ा पानी बह रहा है। तो ये देखिए, ये अभी शुरू हो रही है यहाँ पे। ये मोरनी नाचने लगी है यहाँ पे जंगल के बीचों बीच, बर्फ ढूंढ रही है। वाइट कलर की, वाइट एंड ब्लैक। चलो क्या बोलते हैं इसको, टिल वाला है ये। इतना सा पानी अभी चल रहा है, इतना बड़ा वाटरफॉल में ये थोड़ा सा पानी आ रहा है अभी। शायद बारिश से स्टार्ट होगा इस बारी तो मे बी। ये देखिए, ये अच्छा नहीं है। ये यहाँ पे ड्रिंक करने वालों से अनुरोध है कि जब आप शराब पीते हैं तो कृपया करके बोतल ना फोड़े यार, ये अच्छा नहीं लगता है। साला जहाँ घूमने वाले टूरिस्ट प्लेस जो सिर्फ है वहाँ पे बोतल्स फोड़ देते हैं, वो अच्छा नहीं है। बाकी का यहाँ का व्यू बहुत औसम है, तो आप लोग कमेंट्स करके बताइएगा कि यहाँ का व्यू कैसा है ना। और ये इसका पर फिर से फैल रहा है। चलो इसी के साथ हम लोग अपना ब्लॉग यहीं पे एंड कर रहे हैं। तो हमें सपोर्ट कीजिए और बने रहिए हमारे साथ। So guys, आप लोग भी इस मौसम में आइए, एंजॉय कीजिए। और देख सकते हैं धीमी धीमी बारिश है, हम कभी भीगते फिर सकते हैं, फिर भीगते फिर सकते हैं। और अपनी टेंशन भरी वो क्या बोले ज़िंदगी में थोड़ा ब्रेक लीजिए और घूमिए। नेचर के साथ हमेशा कनेक्टेड रहिए, मतलब नेचर
देखो ये दो एक साथ एक पत्थर है, अलग अलग है लेकिन साथ कैसे हो? जब तक ये सोच रही है लड़की कि ये दोनों एक पत्थर का कलर दो जैसा क्यों है, ब्लैक एंड वाइट, तब तक आप लोग हमें बताइएगा कि आप लोगों को ये ब्लॉग कैसा लगा। तब तक के लिए शुक्रिया, थैंक यू। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक हम लोग को सपोर्ट करते रहिए ताकि आप लोगों के लिए इसी तरह अच्छे अच्छे ब्लॉग्स बनाते रहें। बाय बाय नहीं बोलेंगे, आप चलिए। आगे भी बने रहना है, बाय बाय नहीं बोल सकते हम। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। तो कीप शेयरिंग एंड सपोर्टिंग अस। थैंक यू।